ਨਮਸਕਾਰ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਰਾਜਮੈਨ ਰੋਤੇ ਦੋਸਤੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ Eid ਦੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਅੱਜ Eid ਦਾ ਪਾਵਨ ਤਿਹਾਰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਹੀ ਹਰਸ਼ੋ-ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਹੀ Eid ਦਰਗਾਹਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਨਵਾਜ਼ ਪੜੀ ਗਈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸੇਮੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਵੀ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖੰਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਉਹ ਮਹਾਨ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜਿਹੜੇ ਕਲਾਕਾਰ ਵੀ ਨੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਮ ਵੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮੁਰਾਦ ਰਾਸ਼ੇਦ ਜੀ ਰਾਸ਼ੇਦ ਜੀ ਅੱਜ साडे नाल विशेष तौर पे हाजने दा जी सब तो भला थानू ईद दिया बहुत-बहुत मुबारक मेनदो साहब आपको भी ईद की बहुत-बहुत मुबारकबाद क्योंकि आज जैसे कि आपने बताया कि पंजाब में नहीं या खन्ना में नहीं बल्कि पूरे देश के कोने-कोने में ईद-उल-फितर का जो त्यौहार है वो बहुत ही शानो-शौकत के साथ मनाया जा रहा है और ये त्यौहार जो है मैं आपको एक बात बता दूं क्योंकि जो हमारे मोहम्मद साहब थे द मैसेंजर ऑफ गॉड थे जिन्होंने दुनिया के अंदर इंसानियत का पैगाम दिया मोहब्बत का मोहब्बत का पैगाम दिया जिन्होंने बहुत बड़ा लोगों को जोड़ने का पैगाम दिया वो इसके प्रतीक थे और इस महीने में ये जो रमज़ान का महीना गुजरा है इसके तीस रोजे पूरे होने के बाद में जो है ईद जो है वो मनाई जाती है उस खुशी में ईद मनाई जाती है कि हजूर कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ला वसलम पर तीस रोजे जो है रखे गए थे अल्लाह ताला ने रखे थे और हर ये तोहफा अल्लाह ताला जो है वो हजूर कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देता था ये महीना बड़ा बाबरकत महीना है मोहब्बत का महीना है प्यार का महीना है खलूस का महीना है और सबसे बड़ी बात यह कि यह महीना जो है वो इबादत का महीना है इस इस माह के अंदर इस महीने के अंदर अगर जो बंदा एक वक्त की नमाज पढ़ता है ना मालूम कितनी सौ नमाजों का सवाब उसको मिलता है जिस तरह से मदीने के अंदर हम एक वक्त की नमाज पढ़ते हैं तो पचास हजार नमाजों का सवाब मिलता है और मक्के के अंदर हम नमाज पढ़ते हैं तो एक लाख नमाजों का सवाब वहां मिलता है इस महीने के अंदर इंसान के सारे गुनाहों को माफ कर देता है अल्लाह है और अपनी रहमतें जो है वो बरसाता है और वो खजाने लेकर बैठ जाता है कि ऐ मेरे मोमिनो ऐ मेरे बंदो मुझसे मांगो मैं तुम्हें देने के लिए बैठा हूं मेरे मांगने का तरीका यही है कि उसकी रोजे और नमाज की पाबंदी की जाए और ये रोजा जो है बड़ी अहम चीज है बिना खाए पिए जो है इसको रखा जाता है और इसमें इबादत जो भी इंसान करता है वो इबादत उसकी अल्लाह ताला जो है वो कबूल करता है जैसे आपने कहा कि तीस दिन जो है रोजा रखना पड़ता है इसमें क्या कुछ है कैसे भी सुबह कितने बजे रोजा शुरू होता है शाम को कितने बजे खुलता है और बीच में जो लोग हैं क्योंकि हमारे कुछ हिंदू भाइयों को जागृत होनी चाहिए कि क्या कुछ है रोजे में क्या कुछ खा सकते हैं देखिए मैं आपको बता आपने बहुत अच्छा सवाल किया है मेहनत साहब मैं आपको ये बिल्कुल बताना चाहता हूँ कि हमारा जो रोजा है वो सुबह जो है पौने पाँच बजे यानी कि चार बज के पैंतालीस मिनट से हमारे रोजे का वक्त जो है वो हमारा शुरू हो जाता है और पाँच बज के पाँच मिनट तक यानी कि हम बीस मिनट में जो है अपना जो ये आधे घंटे में हम कुछ भी खा पी सकते हैं चाहे हम चाय पी सकते हैं नाश्ता कर सकते हैं या जो भी हम खाना चाहे खा सकते हैं उसके बाद में हम नियत करते हैं और नियत करने के बाद में वजू करके नमाज के लिए खड़े हो जाते हैं उसके बाद में हम एक घुट पानी भी जो है नहीं पी सकते हैं शाम के हम शाम के छह बज के उनचास मिनट तक मतलब बिल्कुल भी कोई पानी नहीं आया कोई पानी नहीं है। जैसे ये मुंह से लब निकलता है, जैसे ये जो निकलता है। ये जो लब निकलता है इसको भी हम अंदर नहीं ले सकते और हम कोई भी मेडिसिन कोई भी दवा कोई भी इंजेक्शन हम कुछ भी नहीं ले सकते एक घुट पानी का कतरा भी हम अंदर नहीं ले सकते अगर हम लेंगे, तो हमारा रोजा हो जाएगा, हमारा रोजा टूट जाएगा उनके पचास मिनट पर जब आजान होती है उस टाइम पे हम रोजा जो है खोलते हैं उस वक्त हम खजूर हमारे यहाँ रोजा जो है खोलना खजूर से सुन्नत माना गया है उससे या नमक से जो है हम रोजा खोलते हैं उस वक्त जो है उसके बाद में रोजा खोलने के बाद हम शरबत अफजा का पी सकते हैं फ्रूट खा सकते हैं खाना खा सकते हैं जो भी चीज़ हमारे घर में मैसर है अल्लाह ताला ने जो तोफी दी है वो उससे हम रोजा खोल के उसके बाद हम मगरिब की नमाज पढ़ते हैं उसके बाद फिर हमारा रात भर इबादत का सिलसिला शुरू हो जाता अच्छा जाए जैसे है। रोजा की बात कीजिए रोजा जो है घर में सभी लोग रखते हैं या जो कुछ मानता है वही रख सकते हैं नहीं नहीं ये रोजा हमारे यहाँ सबों पे जो है ये ये जो है रखना जरूरी है हमारे यहाँ छोटे बच्चे भी रखते हैं जो सात साल से ऊपर के हैं उनके ऊपर भी रोजा रखना जो है ज़रूरी होता है और जो घर के अंदर लड़कियां हैं लड़के हैं जो जवान हैं बुजुर्ग हैं बूढ़े हैं सब पे रोजा जो है वो जायज़ है सब लोग रोजा रखते हैं इसकी जो जो इसका जो अजलो सवाब है उसका कोई मुकाबला नहीं है क्योंकि अल्लाह ताला एक महीने में ये आपको आजमाइश करता है कि दुनिया की चीज़ आपके सामने पड़ी हुई है लेकिन आप उसको खा नहीं सकते उसको आप पी नहीं सकते आपको सिर्फ और सिर्फ अपने मन को मारना है और अपने मन को मारकर अल्लाह की इबादत करना है और उस खुदा को याद करना है उसकी नमाज पढ़नी है और रात को रोजा खोलने के बाद हमारे यहाँ ईशा की नमाज के बाद तराबियां पढ़ी जाती हैं जनाब ये क्या होती है तराबी तो जो है हमारे यहाँ बीस तराबी पढ़ी जाती है और इस तराबी में रोजाना एक या दो पारा कुरान पाक का पढ़ा जाता है उसमें हाफिज लोग बाहर से आते हैं जो सुनाते हैं जिनको की पूरी किताब हिफ्ज याद होती है उनको पूरी याद होती है और वो इन तीस रोजे के अंदर पूरा कला में पा खत्म करते हैं और उसके बाद दुआ होती है पूरे आलम के लिए चाहे वो कोई भी मोमिन हो मुसलमान हो चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो सिख हो या ईसाई हो बौद्धिस्ट हो किसी भी कास्ट से ताल्लुक रखने वाला हो उसके लिए जो है दुआ मांगी जाती है और खास तरीके से जिस तरह से अभी जैसे कि फिलिस्तीन में हो रहा है जुलमो सितम हो रहा है बहुत ज्यादा उनके लिए भी दुआ की जाती है जहाँ हजारों बच्चे शहीद कर दिए गए बूढ़े नौजवान बुजुर्ग शहीद कर दिए गए उनके लिए भी दुआ की जाती है और हम सब भाइयों के लिए हिंदू भाइयों के लिए दुआ की जाती है उनकी सेहत के लिए उनकी तंदुरुस्ती के लिए उनकी बीमारी के लिए उन सब मोमिनों के लिए क्योंकि सब इंसान जो है अल्लाह के बनाए हुए हैं मुझे वो एक शेर याद आता है कि हिंदू यहाँ मिले मुस्लिम यहाँ मिले हिंदू यहाँ मिले मुस्लिम यहाँ मिले सिख यहां मिले ईसाई यहां मिले मुझे तलाश है इंसान कहां मिले मुस्लिम धर्म जो है वो सिर्फ अखलाक का धर्म है मोहब्बत का धर्म है एकता का धर्म है गंगा जमुना तहजीब का जो है वो धर्म है मुसलमान जो है एक साफ सुथरा धर्म राशि जी क्या बनाने क्या बनाने आए थे क्या क्या बनाने आए थे क्या क्या बना बैठे कहीं मंदिर, मंदिर बना बैठे कहीं मस्जिद बना बैठे हमसे तो परिंदों की जात अच्छी हमसे तो परिंदों की जात अच्छी कभी मंदिर पे जा बैठे और कभी मस्जिद पे जा बैठे राजू जी एक लास्ट में हाँ बिल्कुल जी नमाज है नमाज की गल कर सकते हैं आप जो रोजे तुम साल च बार पार हो जाते ये ये हमारा जो है रमजान मुबारक का महीना होता है हमारा ये स्पेशल एक महीना होता है हमारे रमजान का इसमें जो है हम तीस रोजे रखते हैं अगर चांद पहले एक रोज दिख जाता है या बाद तो उनतीस रोजे हो जाते हैं या तीस और उनतीस रोजे होने के बाद में या तीस रोजे होने के बाद जब चांद दिखता है तो तभी जो है वो ईद मनाई जाती है उसके बाद में जो ये ईद उल फितर का त्यौहार है ये मनाया जाता है हम अपने बुजुर्गों की कब्रों पे जाते हैं उनके हक में दुआ करते हैं हम कब्रिस्तानों में जाते हैं उनके लिए दुआ करते हैं और हम पूरे इन दिनों में क्या वैसे भी और खास तरीके से इन दिनों में दुआ बहुत जल्दी मकबूल होती है अच्छा एक बात तो और जो है जैसे ये कहने को है कि मुस्लिम में जो एक त्योहार जो है एक तो सीमियों का त्योहार होता तो है कुछ ऐसे कुछ क्या है हाँ ता मैं ता ता है। ये आपने बहुत अच्छी बात ही देखिए एक बड़ी ये एक जमाने से एक ट्रेडिशन चली आ रही है क्योंकि ये जब रमजान मुबारक का महीना पूरा होता है और जब एक दूसरे को लोग गले मिलकर मुबारकबाद ईद की देते हैं जिस तरह से राज महेंद्रो साहब आप अपने चैनल के थ्रू यहाँ तशरीफ लाए हैं और आपने मुझे गले मिलकर मुबारकबाद दी है और तो बड़ा अच्छा लगा तो हम इस खुशी में जो है सिवैया बनाते हैं दूध की सिवैया ड्राई फ्रूट होता है डला हुआ उसके अंदर और जो है हम वो सिवैया जो है हम बनाते हैं और उससे जो है हम मुंह मीठा कराते हैं तो ये एक मोहब्बत का पैगाम होता है आ, सही बात बताऊ तो मैं लगातार पिछले चार पांच साल से राशिद जी के जहाँ पे सेमी खाने के लिए आ रहा था और आज भी मैंने खुद इनको फोन किया कि राशिद जी आज हमें आप भूल गए और उन्होंने हमें निमंत्रण दिया तो मैं एक बार मुबारकबाद फिर देता हूँ इनको और सेमिया जरूर खा के जाऊंगा और ਅੱਜ ਈਦ ਦਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸ਼ੁਭ ਮੌਕਾ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਤਿਹਾਰ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਤਿ ਭਾਵਨਾ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਔਰ ਆਪਸੀ ਮੇਲ ਮਲਾਪ ਪਿਆਰ ਵਧਾਉਂਦਾ ਔਰ ਅੱਜ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕੋਨੇ-ਕੋਨੇ ਵਿੱਚ ਈਦ ਦਾ ਇਹ ਪਾਵਨ ਜਿਹੜਾ ਦਿਨ ਆ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਖੰਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਕਈ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਆ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡੇ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬ੍ਰਿਸਟ ਨੇਤਾ ਰਾਸ਼ਿਦ ਖਾਨ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਚ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਹਰ ਸਾਲ ਹੀ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਾਂਝੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੋਂ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਅਹਿਮ ਦਿਨ ਹੈ ਈਦ ਦੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਈਦ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਮੁਕੱਦਸ ਦਿਨ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੀ ਬਲ ਵਰਲਡ 'ਚ ਜਿੱਥੇ-ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਆਪਣੇ ਹਿੰਦੂਸਤਾਨੀ ਜਾਂ ਚਾਹੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਹੋ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਬੜੇ ਲੋਕ ਫਕਰ ਨਾਲ ਮਨਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਇਹ ਧਰਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਬਲਕਿ ਤੇ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਵਜੋਂ ਸਭ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਰਹੋ ਕੋਈ ਆਪਸੀ ਕੋਈ ਬੇਇੱਜ਼ਤ ਬਾਮ ਨਾ ਰੱਖੋ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ 30 ਦਿਨ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਦੇ ਰੋਜ਼ਾ ਇਹ ਨਾ ਰੱਖਣੇ ਬਹੁਤ ਕਠਿਨ ਹੈ ਔਰ 31ਵੇਂ ਦਿਨ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਈਦ ਉਲ ਫਿਤਰ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਭ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਹੈ ਮੈਂ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਾਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਇੱਕ ਜੋ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਚੱਕਰ ਚ ਲਿਆ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਜਕੜ ਵੱਡੇ ਇੱਕ ਐਸਾ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ ਜੋ ਇੱਕ ਸੈਕੂਲਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਹਰ ਧਰਮ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਹੈ ਨੇ ਔਰ ਹਰ ਫਿਰਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੋਸਤ ਹਨ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਨੇੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਅੱਜ ਕੋਈ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਘਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਏ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਇਸ ਇਤਿਹਾਰ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨੇ ਸਵਈਆਂ ਖਲਾਈਆਂ ਮਿੱਠੀਆਂ ਸਾਡਾ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰਾ ਸ੍ਰੀ ਸੁਖਲਾ ਜੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅੱਜ ਮੁਬਾਰਕਵਾਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਮੂਹ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪਿਛੋ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੱਜ Eid ਦਾ ਤਿਹਾੜੀ ਮਨਾਇਆ ਔਰ ਸੇਮੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅੱਜ ਸੇਮੀਆਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚੱਕ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕੀਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਰਾਜਮੈਨ ਰੋ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਫੇਰ ਕਿਸੇ ਨਵੀਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਫੜੇ ਰੂਬ ਰੋਵਾਂਗੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਜੈ ਹਿੰਦ ਜੈ ਭਾਰਤ